चेन की आवाज़ आने के कारण आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे कि बहुत सारे मिस्त्री बताते हैं कि यहाँ ऑयल करने से मतलब आवाज़ साइलेंट हो जाती है। तो ऐसा कुछ नहीं होता है। तो ये देख सकते हो अपन ने इस पॉकेट को पलटी मार दिया है और हल्का ऑयल कर दिया है। तो अब देख सकते हो आप चेन बिल्कुल साइलेंट हो चुकी है। ये देखो बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है। अगर आपकी भी आवाज़ आए कट कट की तो क्या करना है, इस पॉकेट को खोलना है। सिर्फ ये 2 बोल्ट ही खोलने हैं, ज़्यादा और कुछ नहीं करना है। और इसको बाहर निकालना है और इसको पलटी मारना है। पलटी मारने के बाद आप वापस लगा के हल्का सा ऑयल करके और घुमा के देख लो, आप बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी। ये देख सकते हो बिल्कुल साइलेंट है, कुछ आवाज़ नहीं है। तो ऐसा करके ट्राई करें आप भी, जब भी आपके गाड़ी के अंदर चेन की आवाज़ आती है तब।